بسم اللہ الرحمن الرحیم اور السلام علیکم. 14 اپریل اور پاکستان میں اتوار کی شام. آج ابھی تک کی اہم خبریں اور میرا تجزیہ. سب سے پہلی خبر آپ کے سامنے رکھوں گا، ایران کا اسرائیل پر حملہ. جی ہاں، ابھی تک آپ کو یہ تو پتہ چل ہی چکا ہوگا کہ پچھلی رات ایران نے اسرائیل پر میزائلوں سے اور ڈرونز کے ساتھ ایک بڑا حملہ کر دیا ہے. اس سلسلے میں ہم نے ایک تفصیلی وی لاگ آج صبح آپ کے سامنے رکھا، جس میں اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتایا کہ شام کے شہر دمشق میں اسرائیل نے ایرانی سفارت خانے پر حملہ کر کے ٹوٹل 13 لوگوں کی جان لی تھی، جس میں 6 لوگ ایرانی تھے اور 7 لوگ شامی تھے، اور اس میں 2 ایران کے جنرلز بھی تھے. اور ان کا بدلہ لینے کے لیے ایران نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم ریٹیلیٹ کریں گے اور اسرائیل پر حملہ کریں گے. امریکہ سمیت تمام ملکوں نے انہیں وارننگ دی تھی کہ آپ ایسا نہ کیجیے، اگر آپ نے کیا تو اس کے نتائج برے ہوں گے. اور ایران نے اس کے باوجود پچھلی رات ایک بہت بڑا حملہ کیا. اگر آپ نے اس پوری سچویشن کو سمجھنا ہے، مین اسرائیل اور اس کے ارد گرد کون کون سے ممالک میں سے یہ حملہ ہوا، مین ایران نے اکیلے حملہ نہیں کیا، ایران نے 4-5 اور ملکوں میں سے یہ میزائل اور ڈرونز جو ہیں وہ اسرائیل پر فائر کیے ہیں، جس سے پوری دنیا شاکڈ ہے کہ ایران کی اتنی بھرپور پریزنس اسرائیل کے ارد گرد موجود ہے. تو ایک تو ایران نے شاک کیا اپنی کیپیبلٹی سے، میں اسلحے کی کیپیبلٹی سے نہیں کہہ رہا، ان کی جو اسٹریٹجک کیپیبلٹی ہے جو ان کا اسرائیل کے ارد گرد نیٹ ورک موجود ہے اس سے. اور ان تمام چیزوں کو اگر آپ نے سمجھنا ہے تو مارننگ وی لاگ جو میں نے کیا ہے اس سارے کانفلکٹ کے اوپر، اس کو ضرور دیکھیے گا. آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ، ایرانی جو فورسز ہیں، مین ریولیوشنری گارڈز ہوں، ان کی ریگولر آرمی ہو، اس کے بارے میں ساری انفارمیشن دی ہے. ایران میں کس طریقے سے 20 لاکھ کی ایک انہوں نے علیحدہ سے ریزرو آرمی کریٹ کی ہوئی ہے، اس کی آپ کو انفارمیشن دی ہے. اسرائیل کی کیپیبلٹیز کی انفارمیشن دی ہے. تو ایک تو وہ وی لاگ دیکھیے گا، آپ کو وہ تمام چیزیں نظر آئیں گی. لیکن ابھی میں صبح سے لے کے ابھی تک جو فیکٹس اپ ڈیٹ ہوئے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اور پھر ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے لوگوں کے دماغ میں کہ ایران نے اپنے آبجیکٹیوز حاصل کیے ہیں یا نہیں، کیونکہ میں نے کچھ کامنٹس بھی دیکھے، میڈیا میں تجزیے بھی دیکھے کہ ایران کوئی بڑا ہدف نہیں لے سکا، اپنا حاصل نہیں کر سکا، آبجیکٹیو حاصل نہیں کر سکا. تو اس پر آپ کو انالیسس دوں گا کہ ایسا ہوا ہے یا نہیں ہوا. تو پہلی چیز تو جو فیکٹس ہیں صبح سے لے کے ابھی تک کے فیکٹس یہ ہیں جو اپ ڈیٹ ہوئے ہیں کہ ایک تو اسرائیل نے یہ ایکسیپٹ کر لیا ہے، ایڈمٹ کر لیا ہے کہ 350 میزائل فائر ہوئے ہیں ہمارے اوپر. یہ اسرائیل کا نمبر ہے، ایران تو 500 سے زیادہ کہہ رہا ہے، لیکن اسرائیل کا نمبر ہے کہ 350 ہوئے ہیں. اور اسرائیل نے یہ بھی مانا ہے کہ یہ 4 ملکوں میں سے ہوئے ہیں. جی ہاں، ویسے خبریں ہیں کہ 5 میں سے، لیکن اسرائیل کہتا ہے کہ شام سے، یمن سے، لبنان سے، ایران سے، یہ اسرائیل کہہ رہا ہے. لیکن ساتھ کچھ رپورٹس ہیں کہ عراق سے بھی ہوئے. تو اب ایک تو ایران کا جو نیٹ ورک ہے اسرائیل کے ارد گرد وہ دیکھ لیجئے کتنا تگڑا ہے، کہ نہ صرف انہوں نے اپنے بارڈر سے حملہ کیا، اپنی زمین سے حملہ کیا، اور 1600 کلومیٹر دور ہے اسرائیل اور ایران تقریباً، بلکہ انہوں نے اسرائیل کے ہمسایہ ملکوں میں سے جو بالکل امیجیٹ ہمسائے ہیں وہاں سے بھی تمام چیزیں، میزائل، ڈرونز، ہر چیز داغی ہے. تو امریکہ سمیت پوری دنیا اس، یہ جو کیپیبلٹی اور اسٹرانگ پریزنس ہے ایران کی، اس سے پریشان ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو دفاعی تجزیہ کار ہیں، جو اسرائیلی دفاعی تجزیہ کار ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس سے جو ایک ناقابل تسخیر ہونے کا امیج تھا اسرائیل کا، کہ اسرائیل کے اوپر حملہ نہیں ہو سکتا، اسپیشلی وہ کہتے ہیں کہ 1973 کے بعد ایسے حالات گریجولی ہم نے پیدا کر لیے کہ کبھی یہ خطرہ نہیں رہا کہ کوئی مسلمان ملک جو ہے وہ اسرائیل کے اوپر اتنا بھرپور حملہ کر سکتا ہے. اس سے پہلے بھی راکٹ شاکٹ فائر کیے جاتے ہیں، لیکن وہ اسرائیل کے سرحدی علاقوں تک ہوتے ہیں، وہ اس طرح کے وہ بیلسٹک میزائلز نہیں ہوتے، وہ اس طرح کے جو سپر وارفیئر ہیں وہ نہیں ہوتے، وہ بیسک راکٹ شاکٹ ہوتے ہیں، اسرائیل کے سرحدی علاقوں میں ہوتے ہیں، اور انہیں بڑے آرام سے ان کا جو آئرن ڈوم ہے، جو اینٹائی میزائل پروگرام ہے یا میزائل کنٹرول پروگرام ہے، جو ان کا جو باہر سے آنے والے میزائلز کو انٹرسیپٹ کرتا ہے، وہ بڑے آرام سے انہیں ٹیکل کر لیتا ہے. لیکن یہ پہلا بڑا جامع حملہ ہے جس سے جو اسرائیلی دفاعی تجزیہ نگار ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا امیج تھا امپریگنیٹ کا، کہ ہم ناقابل تسخیر ہیں، اس کو تباہ کر کے رکھ دیا ایران نے. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایک اب فیئر کریٹ ہو گیا ہے پوری دنیا میں بھی، اور اسپیشلی اسرائیل کے اندر، اسرائیلی پبلک کے اندر، اسرائیل کے انسٹیٹیوشنز کے اندر، کہ ایران کی اتنی بڑی کیپیبلٹی ہمارے ارد گرد موجود ہے کہ وہ ہمارے پاس سے بھی ہم پر حملہ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ نیتن یاہو کی سٹوپڈ پالیسیز کی وجہ سے یہ سب سے بڑا نقصان ہمیں ہوا ہے، کہ جو ہمارا ایک امیج تھا کہ ہم جیسے
कला जो नाकाबिल तस्खीर होता है, इम्प्रेगनेट वो जो कंट्री है इसराइल का जो दिफा है वो शटर हो गया, तबाह हो गया हमारा इमेज। तो पहली बात तो आपको ये बताऊं कि ये ऑब्जेक्टिव है जो ईरान ने अचीव किया। ईरान वहाँ पर कोई बिल्डिंग्स या लोगों को मारना नहीं चाहता था, क्योंकि उससे फिर वह एक बाकायदा जंग छिड़ जाती। ईरान की एक बिल्डिंग को तबाह किया गया, उससे 6 लोगों की जान ली गई। मेरा ख्याल उनके बदले तो उन्होंने बैरी जहाज़ में जो इसराइली पकड़े हैं वो उनके बदले में वो उनको जेल में रखेंगे, या उनके साथ कोई वो आपको पता है कि अभी एक बहरी जहाज से उन्होंने कुछ इसराइली और उनका सामान कब्जे में लिया है, तो वो मेरा ख्याल वहाँ पे बैलेंस करेंगे उन्हें जेल वेल में रख के। लेकिन यहाँ पर उनका ऑब्जेक्टिव ये था कि वो इसराइल को ये बताएं, बावर करवाएं कि उनकी प्रेजेंस कितनी है, वो कितना स्ट्रांगली इसराइल के इर्द गिर्द मौजूद हैं, किस किस मुल्क में मौजूद हैं, और वो कितनी शॉर्टेस्ट टाइम के अंदर कितना भरपूर हमला कर सकते हैं। एक मोहतात अंदाज़ा ये है कि ईरान का तकरीबन $60 मिलियन इस पूरे हमले के ऊपर खर्च हुआ है, तमाम जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, दूसरे मिसाइल हैं उनके ऊपर। लेकिन जो आगे से अमेरिका का और इसराइल का है वो $1.1 बिलियन खर्च हुआ है इन मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने के लिए, इनको रोकने के लिए। इसमें कुछ मिसाइल जो हैं वो जॉर्डन में भी, उर्दन के अंदर भी रोके गए, क्योंकि उर्दन ने इसराइल का साथ दिया है, वो मिसाइल तमाम उन्होंने वहाँ इंटरसेप्ट करके उनको दिए हैं। तो ये 350 मिसाइल जो आ रहे थे ये कुछ ईरान के ऊपर इंटरसेप्ट हुए हैं, कुछ उर्दन के ऊपर इंटरसेप्ट हुए हैं, लेकिन टोटल के ऊपर खर्चा एक अंदाज़ा ही लगाया जा रहा है अभी कि $1.1 बिलियन है, और दूसरी तरफ सिर्फ $60 मिलियन हैं। एक तो ये है, फिर दूसरा ईरान ने ये कहा है कि जहाँ से जहाज़ उड़ के, जंगी जहाज़ उड़ के F-35 जो मॉडर्न एयरक्राफ्ट है उसने उड़ के जो दमिश्क में ईरानी सफारतखाने पर हमला किया था, वो दो उनके ख्याल में बेसिस थे, उन दोनों को 50-50% उन्होंने डैमेज किया। ये ईरान का जो है वो उनका क्लेम है। इसराइल कहता है कि बिल्कुल वहाँ अगर मिसाइल हिट हुए हैं, नुकसान भी हुआ है, लेकिन 50% नहीं हुआ। तो ईरान जो हासिल करना चाहता था इसमें, एक तो नाकाबिले तस्खीर का जो एक इमेज था इसराइल का वो शटर कर दिया। इसराइल की आवाम आज के बाद से उस कॉन्फिडेंस के साथ नहीं रहेगी कि वो उनका मुल्क जो है वो किसी भी मुल्क के साथ जो मर्जी करे, कोई उन तक नहीं पहुंच सकता। फिर ईरान ने भरपूर तरीके से अपना मसल दिखाया कि किस तरीके से इसराइल के इर्द गिर्द, एक तरफ तो समंदर है, बाकी तीनों तरफ जो है वो कितना करीब बैठे हुए हैं, वो कितना ज़्यादा करीब बैठे हुए हैं वो इसराइल के, और अगर इसराइल दोबारा उन पर हमला करेगा तो वो किस तरीके से रिटेलिएट करेंगे। तो अगर आप ये समझ रहे हैं कि वो हवा में मिसाइल जो है वो हो गए, तो ईरान के पास मेरे ख्याल में, ये मेरा तज्जिया है, कि इससे भी सुपीरियर टाइप के मिसाइल उनके पास हैं। ये उन्होंने मिसाइल चलाए और घंटों पहले बता दिया कि हम ये मिसाइल भेज रहे हैं ताकि इंटरसेप्ट कर लिए जाएँ, बाकायदा तैयारी के साथ ये इंटरसेप्ट कर लें और महदूद नुकसान हो, कोई लामतनाही नुकसान इससे ना हो। ये ईरान का ऑब्जेक्टिव ही ये था, यही वो करना चाहते थे और यही उन्होंने कर दिया। अब आप ईरान से तो चाहते हैं कि वो दूसरे मुल्क को पूरे का पूरा तबाह कर दे, खुद हम जो हैं वो वजीर दफा जो है हिंदुस्तानी, उसने कहा कि पाकिस्तान में हमने 20 बंदे घुसकर मारे हैं, उस पर तो हमने अभी तक बयान जारी नहीं किया, और दूसरों से मीन तगड़ा बयान जारी नहीं किया। जो हमारा डिपार्टमेंट था वजारत खारजा का, उसने तो कर दिया एक हल्का फुल्का। एनीवेज अब आगे चलते हैं। एक तो ईरान ने ये आप अपने ज़हन में रख लीजिए कि अगर आपके ख्याल में है कि इससे ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं किया तो ये आपकी गलत सोच है। बहुत बड़े ऑब्जेक्टिव ईरान ने अचीव किए हैं, और ईरान ने मेरा ख्याल जो सोचा होगा उससे ज़्यादा बड़े ऑब्जेक्टिव अचीव किए हैं, और आने वाले दिनों में आप इसकी रेमिफिकेशंस देखेंगे। इवन अमरीका ने उनको कहा है इसराइल को कि बाज रहें, मज़ीद जंग ना शुरू करें, अक़वामे मुत्तहिदा ने उन्हें कहा है, और ईरान जो है उसने हमला भी वापस कर लिया, और यूएन के चार्टर के अंदर भी वो सुरखरू है और उसको सपोर्ट भी मौजूद है उसके जो अलाइड कंट्रीज़ हैं जो भी इसराइल के इर्द गिर्द भी हैं और दूसरी जगहों पर भी हैं। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने रखते हैं, और अगली खबर ये है कि बाजी मरियम नवाज़ ने एक ऐलान किया था कि मैं एयर एम्बुलेंस शुरू करने जा रही हूँ, और उस एयर एम्बुलेंस के बारे में अब ट्वीट भी कर दिया गया है बाजी मरियम की तरफ से भी और उनकी असिस्टेंट उज़्मा बुखारी साहबा की तरफ से भी, कि ये देखें रिकॉर्ड टाइम पे हमने एयर एम्बुलेंस जो है वो पंजाब वालों को दे दिया। अब बाजी कोई काम करें और उसमें दो नंबरी ना हो, बाजी कोई काम करें उसमें नालायकी ना हो, बाजी कोई काम करें उसमें कैलबरी फॉन्ट ना हो, ये मुमकिन नहीं होता। तो इससे पहले कि कोई और रिसर्च करता, तहकीक करता, अवैस हमीद एक्सप्रेस न्यूज़ के एक बड़े बाकमाल रिपोर्टर हैं,
उन्होंने कमाल ही कर दिया, उन्होंने पूरी स्टोरी जो है वो बाजी मरियम की, ये जहाज़ टेक ऑफ करने से पहले ही क्रैश कर दिया उन्होंने। उन्होंने कुछ सवालात किए क्योंकि इन्होंने तस्वीरें जो है वो शाया की कि ये एयर एम्बुलेंस होगी, तो उन्होंने कहा कि एक तो ये ईदी वालों का जहाज़ है, आपने ये जहाज़ ख़रीदा नहीं, ये आपकी मलकियत नहीं, ना ही कमर्शियल या किसी और पर्पज़ के लिए इस्तेमाल हो सकता है, ये ईदी की एम्बुलेंस है जो पहले से मौजूद है और उसके ऊपर पेंट करके आपने अपना नाम लिख के, लोगो लिख के, मीन जिस कंपनी को इन्होंने, एक स्काईवेज के नाम की कोई कंपनी है जिसको इन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया है, स्काईवेज कह दिया मैंने माजरत के साथ, स्काईविंग नामी कंपनी है जिसको इन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया है, मीन वो इनके लिए जहाज़ मुहैया करेगी और ये सर्विस मुहैया करेगी। तो अवैध हमीद ने कहा कि एक तो टेंडर में ये जो कामयाब करार दी जाने वाली स्काईविंग कंपनी है, इसके पास ना तो कोई चार्टर लाइसेंस है, ना इनका कोई 5 साल तजर्बा है, ये ऐसी कोई नई सी कंपनी है बिल्कुल ही, और इनकी कोई एसेट्स नहीं इस तरह के लंबे चौड़े उनके मुताबिक, और कंपनी के पास एम्बुलेंस के लिए सिर्फ एक सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट है, एक सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट है और वो भी रात के वक्त फ्लाई नहीं कर सकता। फिर उन्होंने कहा कि ये एयरक्राफ्ट असल में ईदी जो फाउंडेशन है उनका एयरक्राफ्ट है और जिसका लाइसेंस भी अब एक्सपायर हो चुका है, मीन इस एयरक्राफ्ट का लाइसेंस भी एक्सपायर हो चुका और ये ईदी फाउंडेशन का एयरक्राफ्ट है जो किसी और ईदी के अलावा और बाकी एक्टिविटीज़ में इस्तेमाल उस तरह से नहीं हो सकता। और उन्होंने कहा कि आपने इसका सिर्फ मोनोग्राम चेंज किया, मीन पूरा पेंट नहीं जहाज़ को किया ये बाजी ने, सिर्फ वो मोनोग्राम चेंज किया। और ये तमाम बातें अवैस हमीद बताते हैं कि उन्होंने मुतलका जो 1122 रेस्क्यू का डिपार्टमेंट है उनको ये तमाम बातें भी बता दी हैं, ये तमाम सवालात भी उनको भेजे, तमाम रिजर्वेशंस भी भेजी, उसके बावजूद इतनी जल्दी आई हुई थी फ्रॉड करने की कि इन्होंने फिर भी टेंडर दे दिया। और उनके मुताबिक ये जो जहाज़ दिखाया जा रहा है ये ईदी फाउंडेशन का और सिर्फ इस पर लोगो चेंज किया गया, कोई हमारे लिए अनोखी बात नहीं है कि बाजी कोई काम करें और उसमें 2 नंबरी ना हो, ये कोई मेरा मतलब अचंभे की बात नहीं, हाँ अगर ना होता 2 नंबर काम तो फिर ज़रूर हम सोचते कि भाई ये सूरज किधर से तलू हो गया है। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने रखते हैं महंगाई की, क्योंकि उसके ऊपर कोई ख़ास बात नहीं होती, ये हम आपको चार्ट दिखा रहे हैं स्क्रीन पर, गौर से देखिए, ये जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है ये आप देखिए, जो 2021 और 22 जब मंसूर अली खान साहब से लेके तमाम लोग दिन रात रोते थे, बैन करते थे, बस अपने कपड़े फाड़ के सड़क पे नहीं आते थे, बाकी सब कुछ करते थे ये दिन रात, आसमा शराजी साहब इतवार बाजार जाके पूछती थी आप कैसा महसूस कर रही हैं, आपको याद होगा ये सारी इनकी कार्रवाइयां और करतूतें हमारे दोस्तों की, उस टाइम 10.77 जो शरा थी CPI की, और अब परसेंटेज में देख लीजिए तो 2022-2023 में 27.26 जी आप देख लीजिए, 10.77 से 27.26, आप खुद से अंदाज़ा लगा लीजिए कि ग्रोथ डबल नहीं डबल से भी ज़्यादा की है इन्होंने महंगाई में। और अब 2023-2024 में ये 27.06, तो आप खुद सोच लीजिए, आज किसी को इन्हें बताना पड़ेगा कि आज टमाटर 500 रुपये किलो हैं और 350 रुपये किलो प्याज हैं, और इनका अपना वज़ीर दफा बताता है कि 600 रुपये लीटर जो है वो तेल है, और वो बताता है, ये वज़ीर दफा बता रहा है, जी हाँ, जिसने हिंदुस्तानी वज़ीर दफा का जवाब देना था, आप ईरान को तो कहते हैं ना ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं किए, ईरान ने तो भाई उसको पूरी दुनिया ने कहा कि नहीं करना, उसने फिर भी करके दिखाया, अमरीका ने कहा नहीं करना आपके लिए नतायज बुरे होंगे, उन्होंने सबकी धमकियाँ साइड पर रखी और रिटेलिएट करके ये बताया कि अगर आप हमें छेड़ेंगे तो हम भरपूर आपको वापस छेड़ेंगे, उन्होंने तो अपनी जो पोजिशन है उसको मुस्तहकम किया है, तगड़ा किया है। हमारी तरफ हमारा वजीर दफा बता रहा है एक पकौड़ा 13 ग्राम का होता है, आपको लगेगा ये मैं मजाक कर रहा हूं, नहीं ये उनका ट्वीट है, एक पकौड़ा 13 ग्राम का होता है, वो 3 ग्राम तेल पीता है और इस हिसाब से $10 मिलियन का तेल जो है वो पकौड़े पी जाएंगे, क्योंकि अगर 5 करोड़ पाकिस्तानी एक एक पकौड़ा खाएंगे तो $10 मिलियन मतलब 3 अरब रुपए का जो तेल है वो पकौड़े पी जाएंगे। तो मामा खां, ये मामे खां को बुरा लफ्ज़ नहीं है पंजाबी में, ये मामे खां, ये जो 500 रुपये फ़ी जो 500 रुपये फ़ी किलो जो टमाटर हैं, 350 रुपये पर जो प्याज हैं वो कौन डालेगा, या मतलब दूसरी चीज़ें उसमें आपने बेसन भी डालना है, वो भी इस टाइम जाहिर है 300 रुपये के करीब, 250-300 रुपये के करीब किलो है, वो कौन डालेगा। तो महंगाई ने लोगों की
जान अजाब कर दी है, लेकिन बाजी हैं कि वो उनको ब्रांड्स और उनकी जो असिस्टेंट है वो बता रही हैं कि वो 800 वाला जोड़ा पहनती हैं, दो चीज़ें सिर्फ मुंह पर लगाती हैं, और ये ईदी के जहाज़ को वो पेंट करके कैलबरी फॉन्ट के थ्रू जाली तरीके से उन्होंने एम्बुलेंस बना दिया है। तो ये बाजी के कारनामे हैं और बाजी इन्हीं में खुश रहना चाहती, उन्हें कोई और परवाह नहीं है। अच्छा जी, जो अगली खबर आपके सामने रखेंगे वो रखेंगे कि हामिद मीर साहब ने एक तज्जिया दिया है और उन्होंने कहा है कि अली अमीन गंडापुर को बुलाया गया, उन्हें खाना खिलाया गया, कोशिश की गई कि उनके थ्रू जो है वो कोई डील कर ली जाए इमरान खान के साथ। जब इमरान खान ने इनकार कर दिया तो अब एस्टेब्लिशमेंट कहती हमने तो डील करनी नहीं, तो फिर आपने उन्होंने कहा ट्राई क्यों की थी? आपने क्या अली अमीन गंडापुर साहब या उनकी कैबिनेट के ऊपर, या हामिद मीर साहब कह रहे हैं कि क्या उन पर 9 मई के मुकदमात नहीं थे? तो एक तरफ तो आप बुला के खाने खिला रहे हैं, दूसरी तरफ कह रहे हैं 9 मई के मुकदमात हैं, बहुत जुल्म किया हुआ है, और तीसरी तरफ अब आप कहते हैं कि आपने डील नहीं करनी, असल में इमरान खान ने आपके साथ डील करने से इनकार कर दिया है, आपको हजीमत हुई है इसलिए अब आप कह रहे हैं कि आपने डील नहीं करनी। अच्छा जी, अगली खबर जो आपके सामने रखेंगे वो है कि वज़ीर ख़ारजा का CCI में होना, जो एक उन्होंने बहुत बड़ा सवाल उठाया है शायद खाकान अब्बासी ने, कि जो CCI की कमेटी है उसके अंदर वज़ीर ख़जाना का वो इख्तियार होता है, उसी ने चलाना है, और अगर उसके अंदर वज़ीर दिफा होगा तो वज़ीर ख़जाना का फेलियर या उसका फ़ेल होना तो लिखा गया दीवार के ऊपर। तो उन्होंने कहा कि उसमें इसहाक डार का क्या काम है, वो क्यों वज़ीर ख़जाना को फ़ेल करना चाहते हैं? या तो आप फ़ौज के कहने पर उन्हें वज़ीर ख़जाना ना रखते, अब आपने रख लिया है तो फिर आप उनको फ़ेल क्यों कर रहे हैं? उन्होंने ये सवाल किया है शायद खाकान अब्बासी साहब ने कि अगर आपने उनको वज़ीर ख़जाना अपना अपॉइंट कर लिया है तो फिर आप उनको फ़ेल क्यों कर रहे हैं? ये उनका हक है कि वो अपनी पूरी हिम्मत से काम कर सकें और उन्हें आपको पूरी स्पेस देनी चाहिए। तो उन्होंने असल में ये बताया है कि इसहाक डार जो है वो वज़ीर ख़जाना को अब फ़ेल करने की कोशिश कर रहे हैं और हर उस कमेटी में जा रहे हैं जिसमें उनका होना नहीं बनता। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि बाहर से इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी जब अंदर आपने तमाम का तमाम जो कॉन्फिडेंस है वो शटर किया हुआ है, तो बाहर से फिर इन्वेस्टमेंट कैसे आनी है? अच्छा जी, अगली खबर जो है वो आपके सामने रखेंगे कि नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि महंगाई का एक तूफान है और लोग बड़े बेचैन हैं। ये नवाज शरीफ कह रहे हैं और हमने ये तजियाकार इंडिपेंडेंट बता रहे हैं कि नवाज शरीफ ने ये कहा है, और अब नून लीग के अंदर के हल्के ये बता रहे हैं कि नवाज शरीफ ने ये कहा है कि महंगाई का एक तूफान है, मैं किस मुंह से लोगों के पास जाऊं? हजूर, उसी मुंह से आपने लोगों के पास जाना है जिस मुंह से आपने अपने करप्शन के तमाम केसेस माफ़ करवाए हैं, उसी मुंह से जिससे आपने झूठे प्लेटलेट्स कम किए, उसी मुंह से जिससे आपने अपनी करप्ट मेन फाइनेंशियली करप्ट बेटी जो है उनको चीफ मिनिस्टर बनाया, उसी मुंह से जिससे NA 130 से हारी हुई सीट के बावजूद जाके आपने हल्फ उठाया, उसी मुंह से जहां पर आप धांधली की कोशिश मानसेरा में करते रहे, उसी मुंह से जिससे 17 सीटों के साथ आपने अपना भाई वज़ीर आज़म बनवाया, उसी मुंह से जिससे चंद सीटें, मेरा ख्याल 38 सीटें थी पंजाब में टोटल, उससे आपने अपनी बेटी को 200 सीटों वाली चीफ मिनिस्टर बनवाया, बिल्कुल उसी मुंह से जिस जो वाला आपका मुंह हजूरे वाला आटे के थैले पर लगा था, आपने उसी मुंह से गरीबों के सामने जाना है। आप ये डायलॉगबाजी ना करें, आपको ना गरीबों की परवाह है ना आपको मुँह की परवाह है, असल में मुँह की पड़ रही है सियासी तौर पर आपको समझ नहीं आ रही किधर जाएँ, बयानियाँ ढूंढ रहे हैं आप, इस पर तफसीली बात करेंगे कि कौन से वाला मुँह आपने लेके जाना है, लेकिन फिलहाल ये मुंह और मसूर की दाल यही रह गया है काम, और आप इसी पर फिलहाल इक्तफा करें। अच्छा जी, अब इजाजत लेने से पहले आपको जाते जाते ये भी बता दें कि पाकिस्तान ने भी एक मौकफ जो जारी किया है ईरान और इसराइल के इस सारे कॉन्फ्लिक्ट पे, और उसमें वो जो एक टिपिकल मौकफ होता है वही है कि जंग नहीं होनी चाहिए, रिस्ट्रेन करना चाहिए, और लेकिन कम अज़ कम ये शुक्र है कि उन्होंने मामूली वाकया नहीं करार दिया इस सारे मामले को, इस पर तशवीश का इजहार किया जैसे बहावल नगर मामूली वाकया था, इस तरह कम अज़ कम पाकिस्तान ने इसे मामूली वाकया नहीं तशवीशनाक वाकया कहा है और कहा है कि जंग रुकनी चाहिए और इसराइल को ईरान के सफारतखाने पर हमला नहीं करना चाहिए था। मीन एक कोई बुरा रिस्पॉन्स नहीं दिया, हम ये नहीं कोई तनकीद नहीं करेंगे, लेकिन हम उम्मीद करेंगे साथ साथ कि जो इमरान खान की पॉलिसी थी कि पराई जंग में नहीं जाना, हमने किसी और की जंग नहीं शुरू करनी, उसको कंटिन्यू रखा जाएगा और ईरान के खिलाफ किसी भी मुहिम जोई में पाकिस्तानी जमीन या फजा इस्तेमाल नहीं होगी और ना ही हम चंद टकों या डॉलरों के ऐसा कोई फैसला करेंगे, क्योंकि ईरान हमारा हमसाया मुल्क है, हमने उसी के साथ रहना है और हमें उसी के साथ का मतलब मेरा यह है कि हमारी सरहद उसके साथ जुड़ती है, बाकी सब ने तो लड़ाइयां करके निकल जाना है पतली गली से, हमने वहीं एक दूसरे के साथ रहना है, तो इसलिए बहुत मोहतात हमें ये स्टेप लेना चाहिए और उम्मीद करता हूं कि ये लिया जाएगा। इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह आपका हामी और नासिर हो, पाकिस्तान जिंदाबाद।